ये न्यू नेक्सॉन है, गाड़ी अभी स्टार्ट है और गाड़ी में चेक लाइट आ रही है और पूरी गाड़ी मिसिंग कर रही है। इतना भयंकर मिसिंग कर रही है। और मैं इसका इंजेक्टर इग्निशन कॉइल का कनेक्टर निकाल देता हूँ, तब भी जर्किंग कर रही है। ओनली एक सिलेंडर पे काम कर रही है गाड़ी। अगर मैं इसका कपड़ा निकाल दूंगा तो गाड़ी बंद हो जाएगी। ये गाड़ी बंद हो गई।